अगर आपकी तबीयत भी बार बार खराब रहती है, सर्दी, खांसी और बुखार साल भर पीछा नहीं छोड़ते, तो अब घबराने की जरूरत नहीं। बस ये चमत्कारी काढ़ा पीना शुरू कर दीजिए। सर्दी खांसी क्या, कोई भी बीमारी आपका बाल भी बांका नहीं कर पाएगी। इसे बनाने के लिए एक बर्तन गैस पर रखें और उसमें 1 कप पानी डालें। अब थोड़ा सा गुड़, अजवाइन, हल्दी, काला नमक, लौंग, दालचीनी और थोड़ी सी काली मिर्च डालें। ऊपर से अदरक, तेज पत्ता और तुलसी के पत्ते भी डाल दें। फिर इसे धीमी आंच पर अच्छे से उबाल लें। आपका काढ़ा तैयार है। इसे हफ्ते में 2 बार जरूर पिएं। आपकी इम्यूनिटी इतनी मजबूत हो जाएगी कि कोई भी बीमारी आपको छू तक नहीं पाएगी। रोजाना हेल्थ टिप्स के लिए पेज को फॉलो करें और वीडियो भी शेयर करें।